सिकंदराबाद जयपुर के जनरल कोच में फायर यंत्र के साथ अलार्म भी लगा है, लेकिन फायर यंत्र को रखने के लिए किसी तरह का स्टैंड उपलब्ध नहीं होने से वो लटक रहा था और लटकने के कारण बोगी में से अलार्म की तेज आवाज आ रही थी। हद तो तब हो गई जब ट्रेन बैतूल रेलवे स्टेशन पर रुककर वहां से निकल भी गई और स्टेशन पर तैनात जीआरपी एवं सीआरपीएफ जवानों ने इस ओर ध्यान तक नहीं दिया। वहीं अंदर यात्रा कर रहे अनिल कुमार निवासी जयपुर ने 138 पर रेलवे को इसकी सूचना दी, जिसके चलते स्टेशन पर जीआरपी कर्मी का अमला पहुंचा और अग्निशामक यंत्र को ठीक करने के स्थान पर केवल शिकायतकर्ता का नाम और मोबाइल नंबर लिखकर वापस चले गए और अग्निशामक यंत्र के पास का अलार्म बजता रहा। इस स्थिति को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि भारतीय रेल में उपयोग होने वाले सुरक्षा यंत्रों का कोई महत्व नहीं है। बोगी में से यंत्र की आवाज निकल रही थी तो बैतूल रेलवे स्टेशन पर ट्रेन के पहुंचते ही वहां तैनात जीआरपी और सीआरपीएफ के जवानों को हरकत में आना था। ऐसे में यदि वास्तव में ट्रेन में आग लगी होती तो क्या हो सकता था, इसका अनुमान लगाया जा सकता है। रेलवे की इस लापरवाही पर अमला और बैतूल स्टेशन के अधिकारियों पर कड़ी कार्यवाही होना चाहिए। बैतूल से नितिन अग्रवाल की रिपोर्ट। आप देख रहे हैं मैं सफर कर रहा हूँ 19/7/14 जयपुर एक्सप्रेस में। हाँ देख रहा हूँ। अब जयपुर एक्सप्रेस के जनरल कोच क्रमांक 11422 में एक अग्निशमन यंत्र लगा हुआ है जो आप देख सकते हैं और ये इस तरीके से आवाज़ कर रहा है क्योंकि इसको लटकाने के लिए किसी प्रकार का अरेंजमेंट रेलवे ने बॉगी में नहीं किया। अभी आमला स्टेशन पर भी इसकी शिकायत की गई मगर कोई कार्रवाई नहीं की गई। उसके बाद इसका स्टॉपेज बैतूल रेलवे स्टेशन पर था, वहाँ पर भी कोई कार्रवाई नहीं। अभी मेरे द्वारा रेलवे को एटआरसी सूचना दी गई है, हो सकता है एटआरसी में कार्रवाई हो।